जो आगे वाली फ्रंट वाली स्पॉकेट है, इसके जो दांते आप लोग अगर देखो गौर से तो एक साइड में टेढ़े हो गए हैं। देखो ये यहाँ से टेढ़े हो गए, इसी वजह से इसकी जो चैन की आवाज़ है वो बंद नहीं हो पा रही काफ़ी ट्राई करने के बाद भी। और जो इसका लॉक है, चैन लॉक इस जगह से कट गया है। ये देखो, मैं यहाँ पे ये पूरा कट चुका है। ये हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्नोज बाइक व्लॉग। मेरा नाम है इम्तियाज। आज मेरे पास बजाज की प्लेटिना 110 कॉम्फर्टेक BS6 बाइक है। और इस बाइक में प्रॉब्लम ये है कि इसकी जो चैन है, चैन चलाते टाइम पे बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। एक तो आवाज़ आ रही है कट कट वाली, वो आवाज़ आ रही है। दूसरी जो आवाज़ इसमें घर करके पूरी चलती है, घर घर पूरा आवाज़ आ रहा है, साउंड आ रहा है चैन में। तो इसी आवाज़ को हमको बंद करना। मैंने बाइक को चला के देखा, आवाज़ काफ़ी ज़्यादा आ रही थी। दो तरीके की आवाज़ आ रही है। मैं आप लोगों को बताता हूँ कौन सी आवाज़ किस चीज़ की है। तो पहले तो इसका जो चैन कवर है, चैन कवर ओपन कर लेते हैं। पहले फ्रंट वाला कवर ओपन करते हैं, फिर चैन कवर ओपन करते हैं। यहाँ पे 8 की टी लगाना है, 2 बोल्ट होते हैं। 8 की टी से ये कवर खुल जाएगा। को खोलना है चैन कवर के बोल्ट। चैन कवर के 10 नंबर के बोल्ट हैं, 4 बोल्ट होते हैं 10 नंबर के, और एक होता है बटन दिखाऊंगा किस तरीके से निकालना। पहले 4 बोल्ट को ओपन कर लेते हैं। चैन कवर वाले बोल्ट हमने खोल लिया है, चैन कवर वाले। अब यहाँ पे पीछे के साइड में आओगे तो इस जगह पे एक बटन मिलेगा जो कि निकालना स्क्रू ड्राइवर से। पहले इसे अंदर प्रेस करना, उसके बाद इसको यहाँ से निकाल देना है। देखो आराम से निकल जाएगी। ये बटन निकल गया। अब इसे लगाने टाइम पे भी दिखाएंगे किस तरीके से लगाना है। लेकिन इसका चैन कवर निकालने के लिए हमको आना पड़ेगा इसके राइट साइड में, और राइट साइड में यहाँ पे लॉक होते हैं। ये देखो चैन कवर का लॉक, इसे पकड़ के अपनी तरफ खींचोगे तो लॉक निकल जाएगा और चैन कवर आ जाएगा नीचे। अब आराम से चैन कवर इसका आ जाएगा बाहर। चलो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखो आ गया, ये भी निकल गया और ऊपर वाला भी निकाल लेते हैं। ये अब देखते हैं इसके जो चैन में प्रॉब्लम कहाँ पे है और क्यों है। तो पहले इसका जो लॉक है, लॉक चेक करते हैं। ये लॉक इसका देखते हैं कहाँ पे है। चैन का जो साउंड है पूरी तरीके से मैं बंद कर दूंगा इसका। चैन एक तो लूज है, चलो लूज है वो तो टाइट हो जाएगी, लेकिन जो कट कट की आवाज़ आ रही थी वो यहाँ से आ रही थी, ये लॉक से। इसको कुछ इस तरीके से करना है। देखो इसमें प्ले नहीं रहनी चाहिए, मतलब जो आगे पीछे की प्ले रहती है वो नहीं रहनी चाहिए। इसको अंदर की तरफ प्रेस करेंगे और उधर से करेंगे, ये देखो प्ले है। इसका जो लॉक है, लॉक चेंज करना पड़ेगा। जो कट कट की आवाज़ आ रही है वो लॉक से, वो लॉक हम चेंज कर देंगे ये वाला चैन का, तो आवाज़ कट कट जो आ रही थी वो बंद हो जाएगी। अब इसका लॉक निकालते हैं, प्लास लेते हैं और प्लास से इसका लॉक आराम से जो है हम यहाँ से प्रेस करेंगे, निकल जाएगा लॉक। ये लॉक निकल गया, इसको बाहर निकाल लेते हैं। अब इसमें एक जो पट्टी है बीच की, इसे निकाल लेते हैं। चलो ये नहीं आ रही, इसे थोड़ा सा बस निकल गई। अब इसको चैन अलग कर देंगे। ये लॉक में मैं दिखाता हूँ आप लोगों को कटा किस जगह से। लॉक का जो ये हिस्सा है, ये वाला, यहाँ पे निशान आप लोग देख रहे हो घसने का। देखो ये घसने का पूरा घस गया है इस साइड से। ये चलो, और इस साइड में बिल्कुल सही है। एक ही साइड से घस जाता है और एक ही ख़राब भी हो जाता है, और जब ख़राब होता है तो कट कट की आवाज़ आने लगती है। अब इसका जो फ्रंट स्पॉकेट है, ये लॉक हम तो नया ले आए हैं, इसे बाद में लगाएंगे। पहले इसकी फ्रंट वाली स्पॉकेट है उसे बाहर निकालते हैं। फ्रंट वाली स्पॉकेट को, ये लॉक नया है, 20 रुपये का मिल जाता है। अब इसमें फ्रंट वाली जो है इसकी एलंकी बोल्ट, एलंकी बोल्ट खोलना पड़ेगा। चलो गियर में बाइक को डालते हैं, दोनों एलंकी बोल्ट को ओपन करके इस पॉकेट को बाहर निकाल लेते हैं। इस पॉकेट आराम से बाहर आ जाएगी, ये आ गई। अब इसको चेक करते हैं। इसके दांते जो हैं ये हल्के हल्के से टेढ़े हो गए। ये देखो हल्के हल्के से ये दांते टेढ़े दिख रहे होंगे। ये तो इसकी भी आवाज़ आ रही थी, और जो आवाज़ इसकी रहती है वो मैंने आप लोगों को शुरुआत में बताया था, घर करके आवाज़ आ रही है।
एक तो लॉक की आ रही थी, दूसरी इसकी आ रही थी। तो इसे हमको बस कुछ नहीं करना है, इस तरीके से लगा देना है। ये मतलब जैसे हमने निकाला तो इसको पलटी कर देना है सीधा सा बस। इससे क्या होगा कि जो दांते उधर की तरफ घूमे हुए थे वो अब कट के सीधे हो जाएंगे, बिल्कुल सीधे हो जाएंगे इस पॉकेट के दांते, और चैन जो आवाज़ आ रही थी वो 100% बंद हो जाएगी। ये चीज़ करके मैंने बहुत गाड़ियों में देखा है, पहले ही नहीं, ये बहुत सारी गाड़ियों में मैंने इसी तरीके से किया है। साउंड 100% आवाज़ बंद हो जाती है। इसकी इस पॉकेट को हमने पलटी कर दिया, बोल्ट लगा के चैन चढ़ाते हैं, लॉक नया लगाते हैं। अब इसका लॉक ये रहा, फ्रंट वाला हमने काम कंप्लीट कर दिया है। अब इस लॉक को पहले तो अलग करना पड़ेगा, यहाँ से इसे प्लास से दबा के अलग करना है। बीच में एक पट्टी होगी उसे निकाल लेना है। चलो वो भी निकाल लेता हूँ मैं, ये निकल गई। अब इसका चैन ये लेना है और पीछे से लॉक को डालना है ये। अब इस साइड की चैन पकड़ के इसमें बैठाना है, सीधा करते हैं, बैठ जाएगी क्योंकि लूज थी चैन, बैठ गई। इसकी पट्टी लगाना है पहले। अब इसका ये लॉक पे फंसा के आगे की तरफ लेके जाना है बस प्लास से। अब इसको दबाना है। चलो वीडियो कट नहीं करूँगा, दिखाता हूँ किस तरीके से। ये लगाया, बस ये दबा दिया, ये बैठ गया लॉक, है ना, बैठ गए। देखो ये कंप्लीट लॉक बैठ चुका है, लॉक भी नहीं होगा, और जो इस पॉकेट को हमने पलटी कर दिया उससे और साइलेंट हो जाएगी बाइक। अब इसकी जो चैन है टाइट करना है ना। तो मैं इसकी चैन जो है टाइट करने के बाद इसमें और क्या करना है वो बताऊंगा। पहले इसकी चैन, अभी मैंने इसकी जो चैन है, चैन को एडजस्ट कर दिया है बढ़िया तरीके से। चैन की वीडियो मैंने बनाई है ऑलरेडी, कैसे टाइट करना है, कैसे लूज करना है। अभी इसकी चैन हमने टाइट कर दी। अब चैन में डालेंगे गेयर ऑयल। तो यहाँ पे ARB कंपनी का गेयर ऑयल है मेरे पास, जो कि हम चैन में यूज करने वाले हैं। ये जो गेयर ऑयल है, गेयर ऑयल चैन में यूज करोगे तो चैन और स्मूथ हो जाएगी और बढ़िया चलेगी, बिल्कुल स्मूथ चलेगी। गेयर ऑयल डाल लिया करो चैन में, ताकि जो चैन है बहुत स्मूथ चलती है गेयर ऑयल से। गेयर ऑयल लिया मैंने। अब इसकी चैन में डालना कैसे है वो बताता हूँ। चलो यहाँ से डालते हैं इस जगह से, और व्हील घुमाएंगे हल्का सा, थोड़ा भी सही है। चलो हल्का हल्का सा थोड़ा सा व्हील घुमाना है और कुछ इस तरीके से डालना है। देखो ये गेयर ऑयल डालने से जो है चैन बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी। जो अलग तरीके का साउंड आता है वो भी बिल्कुल बंद हो जाएगा, और साउंड तो हमने बंद करने के लिए बहुत कुछ कर दिया इसमें। चलो इसका जो गेयर ऑयल है बस बहुत हुआ, ज़्यादा हो गया, डाल चुके हैं। अब डालेंगे इसकी फ्रंट इस पॉकेट में, इस टीथ पे यहाँ से भी आवाज़ आया करती है, तो यहाँ से भी हम इसको डाल देंगे गेयर ऑयल को। बहुत सही, इसका व्हील घुमा देंगे। अब देखो बहुत स्मूथ हो जाएगी बाइक, बहुत ज़्यादा, क्योंकि गेयर ऑयल चैन में पड़ना बिल्कुल हो चुकी है कंप्लीट। अब इसका जो चैन कवर है वो लेते हैं, चैन कवर को फिटिंग करते हैं। चैन की आवाज़ अगर ज़्यादा लगती है आप लोगों को, एक बार जो गेयर ऑयल मैंने यूज किया वो यूज कर लेना। 100% चैन की आवाज़ बिल्कुल कम हो जाएगी और बाइक बहुत ही स्मूथ चल जाएगी। इससे पलटी किया था और चैन लॉक नया लगाया, इसमें 2 ही काम किया। चैन में गेयर ऑयल डाल दिया। अब जो इसका चैन कवर है फिटिंग करते हैं। अभी मैंने बाइक को कंप्लीट कर दिया है, चैन कवर लगा दिया, और इस साइड में दिखा दूं मैं आप लोगों को, तो यहाँ से लॉक में हमने उसी तरीके से बिठा दिया है। अगर ये नहीं बैठाते तो फिर जो व्हील का टायर है, टायर चैन कवर में अटकता है। ये वाला बटन लगाना है, बस कुछ नहीं करना, इसे बैठा के दिखाते हैं। ये मैंने बैठा दिया, पिन को दबा देंगे, ये लॉक हो गई। इस तरीके से बटन को लगाना और निकालना है। अभी इसकी चैन और बाइक बिल्कुल मक्खन जैसी चलने वाली। चलो राउंड मार के आते हैं, फिर बताते हैं आप लोगों को।
अभी इस बाइक को मैं आप लोगों को बता नहीं सकता, जब मैंने इस बाइक को पहले चलाया था तो इसकी चैन में काफ़ी ज़्यादा आवाज़ थी। अभी जब मैंने चलाया काम करने के बाद तो इसकी चैन इतनी स्मूथ हो गई है कि एक ज़रा से भी चैन में आवाज़ नहीं आ रही है। बाइक जो है बिल्कुल फ्री लग रहा है, बिल्कुल बढ़िया चल रही है, बिल्कुल मक्खन जैसी बाइक चल रही है। इसकी चैन में जो जो हमने काम किया पूरी जानकारी आप लोगों को मैंने ये वीडियो में दी। तो चलो ये वीडियो कैसी रही आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताना। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर देना, और मेरे चैनल पे न हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट और बेस्ट वीडियो के साथ।